सोचो ये सब वेजिटेबल्स और फूड्स फ्रिज के अंदर हैं और हर एक खुद तुमसे बात करना चाहता है। आओ देखें क्या होता है जब उन्हें फ्रिज में रखा मैं जाए। चावल हूँ, अगर मुझे पकाकर फ्रिज में बंद कर दिया जाए तो मैं जल्दी खराब होने लगता हूँ और छोटे छोटे गर्म्स मुझे पसंद कर लेते हैं। मैं टमाटर हूँ, ठंडक मुझे सूट नहीं करती, मेरी फ्रेशनेस चली जाती है और मैं नरम सा बेमजा सा हो जाता हूँ। मैं डबल रोटी हूँ, फ्रिज मेरे लिए नहीं बना, वहाँ जाकर मैं ज्यादा दिन चलने के बजाय और भी जल्दी बासी लगने लगती मैं हूँ। लहसुन हूँ, जब मुझे फ्रिज की ठंड लगती है तो मैं उगना शुरू कर देता हूँ और मेरा असली जायका बदल जाता है। मैं शहद हूँ, मुझे ठंडक पसंद नहीं क्योंकि ये मुझे जमा देती है और मेरा कुदरती फ्लो रुक जाता है। मैं प्याज हूँ, ठंडी हवा मुझे तेज ऑक्सीडाइज करती है जिससे मैं सॉफ्ट हो जाता हूँ और गर्म्स को मौका मिल जाता है। मैं अदरक हूँ, फ्रिज की ठंडक मेरे नेचुरल ऑयल्स को बदल देती है और कभी कभी ये पेट के लिए भी हैवी हो जाता है। आखिर में किचन के सब दोस्त कहते हैं हर चीज को फ्रिज की जरूरत नहीं होती, कुछ चीजें बाहर रहकर ही बेहतर रहती हैं। ऐसी और सिंपल हेल्थ टिप्स के लिए हमें फॉलो करो।